देख सकते हैं भाई बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। बारिश के कारण रास्ते खराब हो गए हैं, पूरे ही कीचड़ हो गया रास्ते में पूरा जाम। देख सकते हैं किस तरह से रास्ता खराब है। देख सकते हैं धान के बीच है, धान रोपाने लगा है चारों पट्टी, पूरा धान रोपाने लगा है। ध्यान से देखें, हम जा रहे हैं रास्ते से, कितने कीचड़ है रास्ते में, रोड स्लिप कर रहा है। जो भाव छतरी है रहा है। स्लिप करने वाला है, गोड़ स्लिप कर जाएगा, गिरेंगे भाग्य से मोबाइल लेके, सब लेटा आ जाएगा चित्तर चित्तर। भाई देख सकते हैं इसको, बिल है, इसमें सांप रहते हैं। देखते हैं सांप कुछ भी रह सकता है।